तो तुम भी YouTube शॉर्ट्स और वीडियोस बनाते हो और तुम्हें चाहिए वो सारे साउंड इफेक्ट्स और आइकन्स जो मैं अपनी वीडियोस में यूज करता हूं, तो इस वीडियो को एंड तक देखो और सारा प्रोसेस फॉलो करो, क्योंकि मैंने अपलोड कर दी है सारी फाइल्स आप सबके लिए। साउंड इफेक्ट जस्ट लाइक पॉप अप, जूम इन, जूम आउट, कॉइन्स या फिर एरर्स और ढेर सारे आइकन्स। सारे आइकन्स और साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा मेरे पिन कमेंट में, वहां पर मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर का लिंक है। उस सर्वर पर जाते ही इंपॉर्टेंट टूल्स का जो सेक्शन है, यहाँ पर आपको ये सारी जिप फाइल्स मिल जाएंगी। इन्हें डाउनलोड करके आप इजीली अपने शॉर्ट्स और वीडियोस में यूज कर सकते हो।